अबे छपरी, वैलेंटाइन पर डेयरी मिल्क देकर आशिफ बनेगा? ये चीनी तुम दोनों की सेहत सड़ा देगी। प्यार बांट, बीमारी नहीं। अच्छा बेटे, माउंटेन ड्यू पीकर खुद को तूफानी समझ रहा है? अबे छपरी, ये हरा पानी तेरी हड्डियां गला देगा। पानी पी, सुधर जा। ओए, ये बिस्किट चाय में डुबो के खाएगा? अबे छपरी, ये मैदा तेरा पेट फुलाकर कबाड़ा कर देगा। बीमारी मत पाल मेरे भाई, सुधर जा। अबे कोला पीकर खुद को कूल समझता है? ये काला पानी तेरा लीवर सड़ा देगा। इसे फेंक और सुधर जा।